अस्सलामुअलैकुम मेरी यूट्यूब फैमिली कैसी है। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्लाह आप सबको खुश और आबाद रखे, आमीन। वेलकम टू माय चैनल। इस वक्त रात 9 बजे का वक्त है और 9 बजे जो है वो गैस बिल्कुल चली जाती है, इसीलिए आम सिलेंडर हमने इमरजेंसी के लिए रखा हुआ है। इसमें मैं जोशांदा तैयार करूँगी क्योंकि सबके गले ख़राब है और सबकी नाक बह रही है। बहुत ज़बरदस्त जोशांदा कह लें, कहवा कह लें, मैं रेडी कर रही हूँ। इससे हमें बहुत ज़्यादा फ़र्क महसूस हुआ है, इसीलिए आपके लिए भी शेयर कर रही हूँ। मैंने 2 कप पानी लिया है, शुरू में आपको स्टार्ट में दिखाया है। 5 इलायची ली हैं और कुछ दाने जो है मैंने लौंग के लिए हैं। इसके अलावा दालचीनी हमारी जो है वो जो स्टिक की सूरत में होती है वो ख़त्म हो चुकी थी, पिसी हुई मौजूद थी, ये मैंने डाल दी है। अगर आपके पास स्टिक है तो आप स्टिक भी डाल सकते हैं। इसके अलावा मैंने एक अदरक का टुकड़ा लिया है, इसके छोटे-छोटे पीसेस मैं करूँगी और इसको भी इसमें ऐड करना है और इसको इतना पकाना है कि पानी कम हो जाए और ज़बरदस्त सा जो शानदार रेडी हो जाए, जिसको आप बग़ैर चीनी के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप वैसे नहीं पी सकते तो शक्कर, चीनी या शहद में से कुछ भी ऐड कर सकते हैं। मैं इस वक्त अपने बिस्तर में बैठी हूँ, डाइजेस्ट मैंने रखा है, उसकी स्टडी कर रही हूँ और साथ ही जो शांति को एंजॉय कर रही हूँ। इसी दिन असर के वक्त मैंने सोचा कि सूजी की बर्फ़ी कह लें, कतलियाँ कह लें या टुकड़ियाँ कह लें, वो रेडी कर लूँ। मैंने 1 बाउल सूजी ली है और उसी हिसाब से चीनी ली है और साथ ही मैंने पानी डाल दिया है, फ्लेम ऑन कर दिया है ताकि चाशनी रेडी हो जाए। अच्छा, आप मेजरमेंट के लिए कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। जबकि दूसरी तरफ मैंने जो है 1 बाउल सूजी थी उससे थोड़ा-सा कम घी लिया है और घी जब मेल्ट हो जाएगा तो फिर मैंने इसमें ऐड करनी है सूजी। ये देखिए 1 बाउल सूजी लिया है। आप अपनी मेजरमेंट के लिए कोई भी कप सेट कर सकते हैं, कोई भी बाउल सेट कर सकते हैं। अच्छा, सूजी मैंने डाल दी है और अब इसको मैंने भुनाई का काम शुरू कर देना है और तकरीबन 10-15 मिनट तक भूनना है ताकि सूजी में कहीं भी कच्चापन ना रहे। अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप इसमें 1 टेबल स्पून बेसन भी ऐड कर सकती हैं। भुनाई का काम स्टार्ट है। देखें आहिस्ता-आहिस्ता कलर भी चेंज हो जाएगा और सूजी अच्छी तरीके से भुन जाएगी और साथ ही मेरी चाशनी भी रेडी हो रही है। हमारी तो एक बिज़ी रूटीन होती है, लेकिन जब मूड हो कि आपने ज़बरदस्त सी चीज़ बनानी है, तो फिर आप अपने आप को, अपने माइंड को रेडी करते हैं और फिर खड़े हो जाते हैं और बनाने लगते हैं। अच्छा, चाशनी रेडी हो चुकी है, एक तार की चाशनी रेडी हो गई है। अब मैंने फ्लेम बंद कर देना है और दूसरी तरफ सूजी की बुनाई का काम स्टार्ट रहेगा और जो आँच है, आपने इसको बहुत स्लो रखना है, यानी तेज़ नहीं करना वरना आपकी सूजी जल जाएगी। तो देखिए सूजी की बुनाई का काम जारी है और मैंने महसूस किया है कि इसमें घी थोड़ा कम है, तो इसीलिए 1 टेबल स्पून मज़ीद मैंने घी ऐड कर दिया है। घी ऐड कर दिया है और घी मेल्ट होता जाएगा और सूजी की बुनाई का काम भी जारी रहेगा। फिर मैंने इसमें 1 बाउल ऐड करना है पानी, पानी ऐड करना है और साथ ही मैं थोड़ा-सा दूध भी लूँगी, वो भी इसमें ऐड करूँगी। ये देखिए दूध भी डालूँगी और अच्छी तरह से बुनाई का काम जारी रहेगा ताकि कहीं भी कच्चापन ना रहे। सूजी के हवाले से मैं बहुत सी रेसिपीज़ शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन चूँकि अब मेरे पास टाइम कम होता है, हेल्थ इश्यूज़ भी होते हैं, इसीलिए मैं कभी-कभार ही अब कुकिंग की रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। अच्छा, चाशनी जो मैंने रेडी की थी, वो भी ऐड कर दूँगी और अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी ताकि अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए और भुनाई भी सूजी के साथ-साथ होती रहे। अच्छा, मेरे पास जो है ड्राई मिल्क और इसके अलावा कोको पाउडर दोनों ख़त्म थे, इसलिए वो मैंने ऐड नहीं किए, लेकिन ड्राई फ्रूट मैं ऐड कर रही हूँ और कुछ मैंने बचा के रख दिया है। अगर आपके पास ये दोनों चीज़ें मौजूद हैं, तो वो भी आप इसमें ऐड कर दें। अच्छा, इसके अलावा आप एक ट्रे ले लें और जिसमें कुकिंग ऑयल या घी से आप ग्रीस कर लें। ठीक है, कोई भी आप प्लेट सेट कर सकते हैं। देखिए तकरीबन बुनाई का काम मुकम्मल हो चुका है और अब मैं इसको ट्रे में डाल दूँगी और इसको सेट करूँगी। जब तक मेरी सूजी की टुकड़ियाँ, कतलियाँ या बर्फ़ी रेडी होगी, तो क्यों ना मैं आपके साथ एक ज़बरदस्त सी बात शेयर कर लूँ। इसको मैं पूरा फैला दूँगी ताकि बहुत मोटे-मोटे पीस भी ना बने। अच्छा, चलें एक अच्छी सी बात शेयर कर लेती हूँ कि सोहबतें और इज़्ज़तें एहसास होती हैं, खैरात नहीं। ये नसीब से मिलती हैं, औकात से नहीं और नसीब का गहरा ताल्लुक दुआ से है।
दुआ फ़कत एक लफ्ज़ नहीं बल्कि जज़्बात का समंदर है जो अपने प्यारों के लिए दिल की गहराइयों से निकलता है। ड्राई फ्रूट मैंने अंदर भी मिक्स किया है, ऊपर भी लगा दिया है और अब इसको मैंने सेट कर दिया है। और अब ये आप 3 या 4 घंटे के लिए इसको आराम से रूम टेम्परेचर पे रख दें, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर फ्रिज में रखना चाहते हैं तो एज़ यू विश। मौलाना रूमी की एक ज़बरदस्त सी बात मुझे याद आ रही है, वो भी आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। जैसे आँख की बिनाई ख़त्म हो जाए तो इंसान रात और दिन में तमीज़ नहीं कर सकता, इसी तरह अगर दिल अंधा हो जाए तो हक़ और बातिल में फ़र्क नहीं कर सकता। और साथ ही साथ मैं रात के खाने के लिए तैयारी कर रही हूँ और मटर पुलाव बना रही हूँ। 3 घंटों के बाद हमने देखा है तो हमारी जो सूजी की टुकड़ियाँ हैं वो तकरीबन सेट हो चुकी थीं। अब हम जी इनको काट रहे हैं और मैं आपको दिखाती हूँ एक पीस। देखिए कितना ज़बरदस्त बना है। अगर आपके बच्चे जो है सूजी वग़ैरह नहीं खाते हैं, क्योंकि सूजी की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है, जो मैं वक्तन-फ़वक्तन अपने पिछले ब्लॉग में शेयर कर चुकी हूँ। तो आप इस तरीके से बर्फ़ी टाइप बना दें, तो आपके बच्चे भी इसको शौक़ से खाने लगेंगे। उनको लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं। देखिए ज़बरदस्त सी आप इसे सूजी की बर्फ़ी कह लें, टुकड़ियाँ कह लें, कतलियाँ कह लें, जो मर्ज़ी है कह लें। ये देखिए कितना ज़बरदस्त रेडी हुआ है और दिखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। देखिए माशाल्लाह से ज़बरदस्त रेडी हुआ है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अपना और अपनी फैमिली का ख़्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द मिलूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।